मेरा नाम है लक्की जैंगेड़ और मैं आ गया हूँ तिरुपति एंटरप्राइजेज़ में। जो इनका जो JJA वालों का जो लाइव टेस्ट है मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूँ। देखिए स्टार्ट। 10 मिनट का लाइव टेस्ट होगा इनका। पेपर टू स्क्रीन इनका टेस्ट हो रहा है। आराम से एक एक वर्ड को देखते हुए करना है। हो सके उतना बैक स्पेस कम यूज़ करना आप लोगों को। अंत में कि इनका कितना रिजल्ट रहा वो भी आपके सामने दिखा दूंगा मैं। घबराइए नहीं, जो वर्ड दिख रहा है वही टाइप करिए। आप सभी JJA के महारथी हो, थोड़ी सी स्पीड बढ़ाइए। स्टार्टिंग के अंदर जो आप लोगों की स्पीड रहेगी वही लास्ट तक रहने वाली है। हाथों के बीच में गैप कम आने दीजिए। वर्ड्स जो लिख रहे हो उसके अंदर गैप कम होना चाहिए आप लोगों का। टाइमर चल रहा है आप लोगों का, सिर्फ 7 मिनट और है। 3 मिनट हो चुकी है। जो प्रेशर आप इस टेस्ट के अंदर आप झेल सकते हो वही आपका एग्ज़ाम हॉल के अंदर रहने वाला है। पाँच मिनट और है। 5 मिनट हो चुकी है। आप लोगों के बैक स्पेस अलाउ है तो बैक स्पेस पे फिंगर उतनी जल्दी जानी चाहिए जितनी जल्दी आपकी फिंगर वापस आके लेटर टाइप कर सके। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बैक स्पेस दे दिया तो फिर वापस नहीं आ पाओ आप लोग। लास्ट के टाइम में भी वही जोश रहना चाहिए आप लोगों के फिंगर में।
1.5 मिनट और है। मात्र 30 सेकंड और है। स्टॉप स्टॉप स्टॉप। सभी जिन जिन के रेड लाइन आई है वो सभी वर्ड्स स्किप करके उसको डिलीट कर देना। रेड जितने भी आ रखे हैं उन सब को डिलीट कर दीजिए। जो भी रेड लाइन है, जो पेपर में है फिर भी रेड लाइन आ रही है, उनको तो रहने देना, और जो नहीं है आपने गलत लिखा उसको हटा दीजिए। फिर देखते हैं कितने की स्टॉक्स रहते हैं आप लोगों के। स्टॉक्स है, की स्टॉक्स दिखाइए। 1967, कम से कम 2000 प्लस होने चाहिए, तब आप लोगों की 40 की स्पीड आएगी। 2175, शाबाश। 1509, 1651, 1331, 1731, 2122, 2375। शाबाश। कंपटीशन आप लोगों के बीच के अंदर ही है, जो है वो यहीं रहेगा।